हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जस्ट विंक। जिंदगी बड़ी ही मजेदार है दोस्तों। जी हाँ, बस देखने का नजरिया होना चाहिए। चलिए हम बात करते हैं कुछ आज ऐसे एम्बेरसिंग मोमेंट्स की जो हम नहीं चाहते भी हमारे साथ हो जाती है। जी हाँ, मैं बात करने जा रहा हूँ खर्राटों की, स्नोरिंग एंड खर्राटे जो हम अक्सर रात को लिया करते हैं। चैन से सोना है तो जागते रहिए। आए मजे। चलिए आगे और भी मजेदार पल हैं। इंसान, अब इंसान की क्या बात करूं मैं। हर इंसान में, आप भी जानते हैं, जी हाँ, हर इंसान में कहीं ना कहीं एक जानवर जरूर छुपा हुआ होता है, चाहे वो सोया हुआ हो चाहे वो जागा हुआ हो। अगर आपको बदला लेना है तो जी हैं ये जनाब। आइला जुड़वा। What are you doing? What are you doing? ओ क्या कह दिया भाई तूने। तुझ में और भालू में इतना सुबह ही फर्क नहीं है। वीडियो देख लेना, पता पड़ जाएगा तुझे। इस जीव में और इस जीव में कोई डिफरेंस है? उड़ी बाबा, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस, किंग ऑफ द जंगल, किंग। मैं बड़ा कंफ्यूज था, कुछ समझ नहीं पा रहा था। अब ऐसे खराटे कौन निकालता है भाई? बड़े यूनिक खराटे हैं। क्या ऐसे कोई निकाल सकता है आवाज? कोई है इस दुनिया में ऐसी आवाज निकालने वाला? जी हाँ है। आप नहीं मानोगे, लेकिन ढूंढ ही लिया मैंने, और वो है फिर मेरा कंफ्यूजन दूर हो गया इस वीडियो को देखने के बाद। सही पकड़े हैं। चलिए बात करते हैं इन माता जी की, जी हाँ मम्मी जी की, जो चैन की नींद तो सो रही है, बट किंतु परंतु इनके खराटों की आवाज से इनके नंदलाल का, छोटे से नंदलाल का क्या हाल हो रहा है। बेचारा बच्चा, उसको समझ ही नहीं आ रहा है कि मदर माता जी को हुआ क्या है आखिर। Okay. बच्चे की स्माइल जिसे जन्नत कहते हैं, इस खराटे ने तो उसको दहशत में ही बदल दिया। अब इसे क्या कहेंगे? एवरी एक्शन हैज ए इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन। क्या कोऑर्डिनेशन है, सुपर, मजा आ गए। थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और हाँ, बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा।